तो आज का जो वीडियो है वो है सीएनजी कार ओनर्स के लिए। जब भी आप कभी गाड़ी ड्राइव कर रहे हो, अगर आपकी गाड़ी लैग करती है चलने में, वाइब्रेशंस करती है, झटके लेती है, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये बेसिकली होता है 3-4 रीजंस की वजह से। सबसे पहला रीजन जो है वो है स्पार्क प्लग। अगर आपकी गाड़ी के स्पार्क प्लग्स में इश्यू है तो उस वजह से भी गाड़ी झटके लेती है, वाइब्रेशंस करती है और मिस फायरिंग करती है। तो अगर आप अपनी गाड़ी के स्पार्क प्लग ठीक करा लेते हो, चेंज करा लेते हो, तो उसके बाद ये प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाती है। और अगर आपकी गाड़ी की सीएनजी है, उसे एक बार फिर से आप रिट्यून करवा लेंगे तो भी ये इश्यू रिजोल्व हो जाता है। और अगर फिर भी अगर 1% ये चीज रिजोल्व नहीं हो रही है तो आप एक बार मैकेनिक को चेक करवा लीजिए, वो थ्रोटल बॉडी चेक कर लेगा और वहां से ये चीजें बिल्कुल पूरी तरह से रिजोल्व हो जाएगी। आपकी गाड़ी फिर से स्मूथ चलने लग जाएगी, कोई भी झटके या वाइब्रेशन नहीं आएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो भी सीएनजी गाड़ी ओन करते हैं।